वो कहाँ का है? फेक का दिमाग एनएल 7 जो पकड़ा, ये कौन पकड़ा तुम लोग का? वही जो लड़का लोग वही तो किस लिए पकड़ा? वही मान चलिए वो माल बोलते हैं, माल ओवर है। तो माल ओवर तो है, 2 फीट ऊपर है। ऊपर है। माल कहाँ से आया है? निमला का रेकिब जाके रकीब ढाका। कहाँ जाएगा? जोरहाट। जिसका किसके पास जाएगा? मनोज सारदा। हाँ, मनोज सारदा। मनोज सारडा। पुलिस ने क्या किया तुम लोगों को? वो बोले हैं कि यहाँ में ठहरा हो, मालिक बोला। मालिक अभी आया है क्या? नहीं, मालिक नहीं। कितने बजे आएगा? अब देखिए तो कितना बजे आता है। आंसू लोगों ने कितना गाड़ी पकड़ा है? बस यही तो है गाड़ी। हाँ, निमलागढ़ से कौन पकड़ा है तुम लोग? आंसू लड़का कहाँ में? यहाँ आगे पेट्रोल पंप के पास। तो किस लिए पकड़ा? वही ओवर अभाड़ू है। कितने अभाड़ू थे? 3 फीट। कहाँ से आया माल? निमलागढ़ कहाँ जाएगा? जोरहाट। मालिक कौन है तुम लोग का? वही मनोज सारदा। मनोज सारडा के पास माल जाएगा? माल कहाँ से आया है? निमलागढ़। कौन सा एरिया में? वो क्या बोलता है, लतीफ दा। लतीफ। टमाटो मारिलो। हाँ